फ्रेंड्स, ये है रियर डोर का स्लाइडिंग हिंज, जिसमें रोलर लगा हुआ है वो पूरी तरह ख़राब हो चुका है। इसे ही हमें अभी रिप्लेस करना है, तो चलो देखते हैं कैसे रिप्लेस किया जाता है। गाड़ी में अगर कोई भी पार्ट चेंज करना है तो मारुति जेन्युइन पार्ट ही ले। आपकी भी गाड़ी में अगर रियर डोर खुलने में या लगने में प्रॉब्लम होता हो तो उसके सारे रोलर चेक करें और समय समय पर उसे बदलना ना भूलिए। अगर उसको समय पे बदला नहीं गया तो फिर डोर का पूरा अलाइनमेंट भी बिगड़ सकता है। आप देख सकते हो दोस्तों, नया और ये पुराना रोलर है, काफ़ी डिफरेंट है, काफ़ी घिस गया है पुराना। कोई भी जो मूवेबल पार्ट होता है उसमें ग्रीस लगाना ना भूलिएगा, हमेशा उसे ग्रीसिंग करते रहिए। गाड़ी का कोई भी बॉडी पार्ट आप इजीली चेंज कर सकते हैं, बस आपके पास टूल्स होने चाहिए। उसी के साथ साथ आपके पास थोड़ा बहुत समय होना चाहिए। उसी के साथ साथ ये जो ऊपर वाला रोलर होता है उसे भी चेंज कर देंगे। वो भी कुछ दिनों बाद घिस जाता है, वो घिसने के बाद में पूरा डोर का अलाइनमेंट बिगड़ जाता है। तो हमेशा इसे चेंज करते रहें, रोलर चेक करते रहें। आप देख सकते हैं ये एक तरफ से पूरा घिस गया है, तो चलो हम लोग इसे भी बदल देते हैं। वीडियो कैसी लगी वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए और पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से शुक्रिया दोस्तों।